Subscribe to our YouTube channel and don't forget to press the bell icon to get all the latest updates. These heart-wrenching visuals are from Chandwad, which is a rural area on the outskirts of Nashik district. 30-year-old Arun Mali died outside the Chandwad Trauma Center due to lack of oxygen. This incident happened within 15 minutes of Mali arriving at the hospital for treatment. 2 दिन पहले जो चांदोड़ के बारे में एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें कहा गया था कि डॉक्टरों की लापरवाही की वजह से एक पेशेंट की स्टेयरकेस पे जान चली गई। उस बारे में मैं खुलासा देना चाहता हूँ। 20 तारीख को दोपहर 3 के दरमियान ये घटना घटी हुई है। 20 तारीख को जो घटना घटी उसका सीसीटीवी में मैंने पूरा मुआयना किया है। सीसीटीवी से जो बातें सारी साफ हुई है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। उस दिन अरुण उत्तम माली उम्र 30 साल खड़ंगवाड़ी वडनेर भैरव के पास में, ये वहां से 2:51 पे अपने सरकारी अस्पताल में आया। अपनी गाड़ी से वो 2:53 पे वो उतरा और अस्पताल में दाखिल हुआ। उसके तुरंत 2 या 3 मिनट में ही डॉक्टर सोनो ने, जो उस दिन ड्यूटी पे थे, उन्होंने पेशेंट आने के 2 या 3 मिनट बाद ही, मतलब 2:55 पे उसको देखा। उसको छोटे पल्स ऑक्सीमीटर पे उन्होंने उसको चेक करने की कोशिश की, पर वो शायद उसका सैचुरेशन काफी कम होने की वजह से वो नहीं लग रहा था। तो उन्होंने बड़े मॉनिटर पर उसको चेक किया तो उसका सैचुरेशन 32 से 35 के बीच में दिखा रहा था। ये देख के वो एकदम शॉक हो गए। उन्होंने फिर तुरंत मुझे फोन किया कि सर हमारे पास कुछ बेड एक भी वैकेंट नहीं है और ऐसे बहुत सीरियस पेशेंट आए, मैं क्या करूं। मैंने उनको तुरंत कहा कि जो पेशेंट स्टेबल है उसको थोड़ा साइड में कीजिए, उसका ऑक्सीजन बेड तुरंत फिलहाल के लिए इस मरीज को दीजिए, इसको ऑक्सीजन चालू कीजिए और उसको आगे की ट्रीटमेंट दीजिए। फिर सर ने फोन रख के उस पेशेंट के लिए सर बेड करने 3 बजे उसको बेड करने के लिए ऊपर गए और 5 मिनट के अंदर 3:05 पे ये पेशेंट कोलैप्स हो गया। तुरंत उसको 3:08 पे स्ट्रेचर पे डाल के हॉस्पिटल में उसको ऊपर ले गए, पर 3:11 के देखा तो पेशेंट डेड हो चुका था। According to the doctors, Mali had come to the trauma center with a very low saturation level. He was COVID positive. He had earlier visited other hospitals in Nashik but was turned away as none of the hospitals wanted to admit him in this critical stage. पेशेंट सीरियस, ये सेकंड वेव में क्या हो रहा है कि पेशेंट सीरियस होने के बाद ही इधर आ रहे हैं। 32 सैचुरेशन का पेशेंट मेरे पास आता है, फिर भी लोग मुझसे उम्मीद करते हैं, मेरे डॉक्टर से उम्मीद करते हैं कि कोई चमत्कार करे और उस पेशेंट को बचाए। हमारे पास 5 से 7 मिनट में, ये पूरी घटना 5 से 10 मिनट में हुई है, हमारे पास इतना समय भी नहीं था, जबकि पेशेंट वहां 2-3 घंटे फिर और हॉस्पिटल में बैठा। तो आप ये कैसे बोल सकते हैं कि हाँ ये हमारी लापरवाही है। This incident does not only show the sorry state of affairs in Nashik district but also the lack of empathy towards the patients. Mali lost his life on the steps of the trauma center waiting for the treatment. His relatives now demand justice. दम रोखला होता आणि गेलो दवाखान्यात घेऊन, पण तिथे ऍडमिटच नाही केलं, म्हणजे बेड शिल्लक नाही. कुठे तिथे सिव्हिलला का? हा, चांदवडला. हा, काय बोलले डॉक्टर लोक? डॉक्टर म्हणे बेड शिल्लक नाही, नाशिक न्यावं लागेल. बर, आणि किती वेळ थांबले तुम्ही तिथे? अर्धा 2 तास होतो. बर, कोणीच तुम्हाला तिथं मध्ये चेकिंग? कोणी चेक बी नाही केलं, त्यांनी काहीच नाही. आणि भावाने काय केलं? भाऊ रडत होता, भाऊ म्हणे ऍडमिट करा. भाऊ रडता रडता जीव सोडून दिला बाहेर. जीव सोडल्यानंतर आलं तर कोणी चेकिंगला तिथं? नाही, कोणीच नाही आलं. ते डायरेक्ट वरती घेऊन गेले. नंतर आम्हाला मला स्वतः जाऊ दिलं नाही त्यांनी. नंतर काय सांगितलं त्यांनी? नाही भेटता येणार म्हणे आता. हा का? मग तुमची काय अपेक्षा आता? आमची काय आता कारवाई करा. लहान पोरं लहान 2. Yet another example of the failing health infrastructure in the state. Mali lost his life waiting to be admitted to a hospital. God knows how many more such people are there who are being turned away by hospitals day in and day out. And how many of them live to tell their tale is not known. With Shiva Devnath, this is Nazia Syed for Mojo Story, Nashik. It's great to see you here. Thank you for watching our work. If you haven't subscribed yet, don't forget to click the bell icon and subscribe to Mojo Story and support independent, robust
joining us.